हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? होप अच्छे ही होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे, मगर ब्लॉग देखते रहेंगे। बिल्कुल। तो आज आप देख रहे होंगे हमारे पीछे एक दुम भी है। तो ये हमारे साथ जा रहा है आज रामगढ़। जोई, चले रामगढ़। ये देखिए, ये देखो आ गया। पूरा एक्साइटेड होता है ये घूमने के लिए। हाँ, क्योंकि आज इसे ये पता है ना, आज ये क्रच में नहीं जा रहा, रामगढ़ जा रहा है। तो इस बार हम इसको भी साथ में ले जा रहे हैं, जोई को। ये सोच के कि चलो घर अब रेडी हो चुका है, वहाँ ये मस्तीगिरी मारेगा, अकेला क्यों छोड़ना इसे। हाँ। और फिर इसकी तबीयत भी खराब थी कुछ थोड़ी सी बीच में। अभी इसको डॉक्टर के पास ले गए थे और इसको इंजेक्शन लगवाया ताकि ये ठीक हो जाए। तो अब ये बिल्कुल फिट है, तो रामगढ़ के लिए रेडी हो गया। हाँ, तो दोस्तों आज आपको सफरनामे पे फिर ले चलते हैं, नोएडा टू रामगढ़। यस, क्योंकि दिल नहीं लग रहा नोएडा के अंदर। इस बार तो कह सकते हैं योगेश का बिल्कुल मन नहीं, मेरा बिल्कुल मन नहीं लग रहा था यहाँ पर। मैं किसी तरीके से दिन खींच रहा था कि बस ये दिन आ जाए जिस दिन मैं रामगढ़ निकलूं। और मेरा मन ये कर रहा है कि अब मैं वहाँ परमानेंट सेटल हो जाऊँ। देखो क्या किस्मत में हमारी क्या लिखा है, कुछ हाँ, नहीं कुछ नहीं कह सकते। वो ऊपर वाले ने हमारी किस्मत में क्या लिखा है हम नहीं बता सकते। ये तो है। सब सुनता है, सब देखता है। इतना समझदार कुत्ता है ये। कुत्ता नहीं बोलते, बच्चा है ये हमारा। ये इतना समझदार कुत्ता है कि ये हर बात को बड़े ध्यान से सुनता है हमारी। ये तो हाँ, ये है जवाब नहीं दे पाता, बेचारा बेजुबान है। बेजुबान। आप देख लो, फिर से हो गया एक्टिव। ये जवाब देगा तो सीधा करेगा भाव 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 भाव। वो तो मेरा काम है, अगर मैं ऐसे नहीं करूंगी तो आप खुश भी नहीं होते बिना लड़ाई के। हाँ, वो तो तूने एक ब्लॉग में भी बोल दिया था पहले क्या? कि भगवान जी ने मुझे भेजा ही तेरी जान पीने के लिए। तो कोई बात नहीं, अगर मैं लड़ूंगी नहीं तो ये सीखेंगे कैसे? अभी तक सिखाना पड़ता है, ये ऐसे रखो, ये वैसे करो, फिर नहीं ये वैसा है, तो, नहीं ये ऐसा है। तो ये तो कहावत है, सीखने की कोई उम्र नहीं होती। इसका मतलब आप गलतियां करते हो। गलतियां करते क्या हो? गलतियां, इंसान गलतियों का पुतला ही है, और क्या है। देखा जानबूझ के आप मेरे को भड़काते हो कि लड़। इसमें तो इसमें क्या दूसरी बात है? चलो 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 अब बस, क्योंकि रश हो गया है, थोड़ा पहले खींच ले गाड़ी, ठीक है? गाड़ी खींच लें, क्योंकि अब ये हम छजारसी पहुंच गए। हाँ, चलो फिर। तो 2 दिन से हम लोग ये नोटिस कर रहे हैं कि माता की ज्योतें चल रही हैं। लोग बाग अपने अपने मन्नतों को, जिन जिन मंदिरों से मन्नतें मांगते हैं, वहाँ से माता की ज्योतें लाके अपने घर में जलाते हैं और बड़ी धूमधाम से, बड़े श्रद्धा भाव से इन ज्योतों को लेके आते हैं। और घर पे ये देखिए, ये देखो, सब बड़े ज्योत लाते हैं, नाचते गाते माता को मनाते कि मेरे घर में हमारे घर में सुख शांति दे। तो अच्छा लगता है। ये रास्ते में अगर दिख रही है ना माता की ज्योति, कितनी अच्छा लग रहा है। बिल्कुल, सुबह सुबह, है ना? बिल्कुल। और दोस्तों आज आपको एक और बात बता दें, आज सूर्य ग्रहण है आज। पर इंडिया में नहीं है यार। अगर इंडिया में होता या वैसा ग्रहण होता, ये माता की ज्योति ऐसे जारी होती, मंदिर तक बंद हो जाते हैं। देखो क्या होता है कि आप जब ये श्राद्ध का आखिरी दिन होता है और उस दिन से अगले दिन नवरात्रा होता है, तो उस नवरात्रे वाले से एक दिन पहले लोग बाग अपनी अपनी ज्योति लेके जाते ही हैं। हाँ। तो सूर्य ग्रहण हो या ना हो, श्रद्धा अपनी जगह है, ग्रहण अपनी जगह है। ग्रहण एक साइंटिफिक रीजन है, वो तो है। लोग मानते हैं, हम भी मानते हैं कि सूर्य ग्रहण होता है तो ये काम नहीं करना चाहिए, वो काम नहीं करना चाहिए। उससे क्या होता है, उससे ये हो जाता है कि हमारे मन में वहम बहुत ज्यादा आ जाते हैं। देखो, कुछ अगर गलत या कुछ होता है ना, तो वो अपने आप ही एक वहम सा आता है, या सूर्य ग्रहण में किया था। हाँ, है ना? अदरवाइज तो देखो, वो भी अगर साइंटिफिक रीजन है, लिखा कुदरत ने जो है वो होना वही है। तो दोस्तों वो कहावत है और रामायण की चौपाई भी है, होत वही जो राम रची राखा। यू आर राइट।
आई एम ऑलवेज राइट। तो अब हम गाड़ी चलाते हैं फास्ट, थोड़ी सी फास्ट इन द सेंस ये नहीं कि 120 150 पे चलो, आराम से। देखो दोस्तों, हमें कहीं भी डेस्टिनेशन पे पहुंचो, मगर हमें अपनी स्पीड लिमिट कंट्रोल करके गाड़ी चलानी। बिल्कुल सही बोला। और ज़्यादा तेज़ नहीं चलानी चाहिए हाईवेज पे, आराम से स्पीड लिमिट में, यस स्पीड लिमिट में चलानी चाहिए और उतनी लिमिट में चलानी चाहिए जितनी लिमिट आप कंट्रोल कर पाए। बिल्कुल, ये नहीं है कि आप 150 की कंट्रोल करते हो तो आप 150 चलाओ। नहीं, ये डिपेंड करता है। ये अब रेसर्स जो होते हैं वो तो 240 250 चलाते हैं। वो जो रेसर्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। हाँ, वो तो हम रेसर नहीं है। हाँ, इसलिए आराम से गाड़ी चलाए, सेफ सिक्योर होके। अभी हम आपको दिखाते हैं कहीं रास्ते में नाश्ता करेंगे। हाँ, नाश्ता करते हुए हम आपको फिर मिलते हैं। बिल्कुल। तो अब हम आपको ब्रेकफास्ट में मिलेंगे। तब तक रास्ता नापे। चलो नापते हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पर अब रुक चुके हैं अपने ब्रेकफास्ट के, और योगेश ने जोई का भी ब्रेकफास्ट लगा दिया है। योगेश ने पूरा उसका ब्रेकफास्ट रेडी करा है और जोई भी अपना ब्रेकफास्ट कर रहा है। और योगेश की आ गई है चाय, और वो भी चाय है स्टील के गिलास में। इनको स्टील के गिलास में पीनी थी। क्या चाय कैसी लगी? टेस्ट करो। मस्त। गन्ने का जूस। इधर चीनी ज़्यादा ही डालते हैं। और योगेश को भी भूख लग चुकी है, साथ साथ हैं योगी। हाँ, साथ साथ आ जाएगा, अभी पराठा भी आ जाएगा। तो चलो फिर ब्रेकफास्ट करें पहले। बिल्कुल, थोड़ा टेस्ट करके देख तू भी चाय। मैं करती हूँ अभी यार। यस, वह चाय टेस्ट कर रही है। चाय बहुत अच्छी है, बट गन्ने का जूस है। चीनी बहुत ज़्यादा हमारे हिसाब से। यस, अदरवाइज चाय बहुत टेस्टी। इसको एक काम करूँ, इसको बोलूँ थोड़ा ना, थोड़े सिर्फ बिना उसके पानी उबाल के ला दे। आज पराठा बहुत टेस्टी है ना योगी? हाँ, बहुत स्वाद है। क्या क्या ले लिया आपने? अचार, पराठा एंड चटनी। टेस्टी। एक ब्रेड पकौड़ा और सर आपके लिए। अच्छा, ब्रेड पकौड़ा भी चाय बना के आ गया हूँ। आपने अपने बनाई की वहाँ? हाँ। तो आपकी चाय अब रेडी हो रही है, इसका मतलब खुद ही आपने बनाई है? पानी वानी खुद डाला? उन्होंने अलाउ कर दिया था? हाँ, बढ़िया, ऐसा ही है, यही होता है पुराना होने का नतीजा। तो होता ही है। तो चलो, आपकी भी चाय आ रही है, तब तक वो लोग उबाल ही रहे हैं, दिख वो रहा उबाल है। रहे हैं। अभी चाय आती है तो चाय की शक्ल दिखाता हूँ। ये ठीक। चाय की शक्ल इसकी भी अच्छी थी, ऐसा नहीं है। हाँ, पर मीठी बहुत तेज़ है ना, हम इतना पीते नहीं हैं। अभी भी जितनी चीनी इसमें डाली है ना, वो बहुत भी ज़्यादा। मार लेते हैं। हाँ, वो तो है। चलो, तब तक चाय आती है, फिर ब्रेड चाय पकौड़ा एंजॉय करते हैं। करो। ये बन गई है योगेश की चाय। चाय, जो इन्होंने खुद ही बनाई। और मैं अब पी के बताता हूँ कैसी है। रोमा पी के ले, अच्छी बिना है? चीनी की। चलो, गुड। लेस शुगर, टेस्टफुल, अदरक से भरी हुई। सबसे मजे की बात यह है कि बिल्कुल पानी वाली चाय, हाँ, जैसे हम लोग पीते ही हम हैं, लोग जैसे हम लोग घर में पीते हैं। कम दूध। तो फ्रेंड्स, अभी एक फ़ोन आया मेरे दोस्त का। वो मेरे को ये कहता है कि आजकल 24 घंटे वीडियो ही बना रहे हो और कुछ भी कर रहे हो। तो हमने कहा भैया ऐसा है, वीडियो के साथ साथ हम लोग अपने घर का डेवलपमेंट भी कर रहे हैं, तुमने आना है, तुम भी आ जाओ। उनका नाम है वीरेंद्र विज, बहुत अच्छा दोस्त है हमारा। कैसा रहा? पेट फुल हो गया, आत्मा तृप्त हो गई नाश्ता करके। आज तो पराठे इतने मस्त थे ना, अरे वाह, मज़ा आ गया। एक्चुअली ड्राई नहीं थे ना, इन्होंने वहीं बटर लगा दिया। बहुत अच्छे लगे आज, पहले से भी बहुत अच्छे। हाँ, बटर वहीं लग के आता ना तो थोड़ा सा फ़र्क पड़ जाता है, ये तो है। तो रोमा, अब चलते आत्मा तृप्त, हैं। यस, तो मैं चाय पी लूँ, आप चाय पियो। फिर उसके बाद बढ़ते हैं आगे। यस, क्योंकि अब जोई का भी नाश्ता हो गया, जो जितना करना था। जोई ने भी नाश्ता कर लिया। जोई ओ, तो दोस्तों, जैसे ही हम ब्रिज घाट से नाश्ता करके निकल के आए
जो ही खड़ा हो गया। कहते हैं मैं भी नहीं, पार्टिसिपेट मैं आपको करूं। कुछ और बताना चाह रहा था। पूरा गंगा स्नान का जाम है आज का, क्योंकि आज एक तो अमावस है, दूसरा शनिवार है, तीसरा लास्ट श्राद्ध है। तो सब के सब स्नान करने यहाँ दान दक्षिणा ये सब करने आए हैं। बिल्कुल श्रद्धा भाव से श्रद्धा पूरा भाव से। गंगा स्नान करने के लिए तो आज तो यहाँ आए हम हैं। पूरे फंसे हुए हैं, यहाँ पूरा जाम ही जाम है, चारों तरफ ऐसे लग रहा है। हमें दोस्तों आज नहीं आना चाहिए था, हमें कल आना चाहिए था। पर जो होता है अच्छे के लिए होता है, और जो होगा अच्छे के लिए होगा। इसीलिए कहते हैं होने दो जो होता है। बी पॉजिटिव। यस, बी पॉजिटिव। और इससे ये पता चलता है जोई भी हमारा साथ दे रहा है। हाँ। हर जगह देखो, अभी तक सोया हुआ था, जैसे ही हमने कैमरा ऑन किया जोई ने फट से अपने आप को एक्टिवेट किया। इसको हर वीडियो में घुसना है। हाँ, ये गुस्सू है, गुस्सू। दोस्तों जाम देख लीजिए कितना लंबा है, बहुत कम से बुरा कम हाल, 4-5 किलोमीटर का जाम है। बहुत बुरा गाड़ी हाल है। रुक नहीं रही है मगर चल भी नहीं रही है। स्लोली स्लोली चल रही है, बस Yes. ऐसे लग रहा है बस चल रहे हैं। चिड़ी की तरह रेंग रही है। कीड़ी भी तेज चलती है आज तो नहीं, वो कीड़ी- जब मिलनसार होके चलती है तो फिर नहीं तेज चलती। तो आज फंस चुके हैं बुरे, पर चलो कोई बात नहीं, इसमें भी हमारी कोई अच्छाई होगी। बिल्कुल, इसीलिए ऐसे चलते हैं और पहुंचते हैं फिर। धीरे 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 धीरे। और ब्रेकफास्ट हम कर ही चुके हैं। हाँ, आलू के पराठे, साथ में ब्रेड पकौड़ा एंड और चाय। योगेश ने अपनी चाय खुद बनाई। हाँ, वहाँ मैंने अपनी चाय खुद बनाई। यस, तो करेक्ट। चलो फिर चलो तो चलते हैं दोस्तों, और आपको आगे मिलते हैं ब्रेक के बाद। दोस्तों जाम का ये हाल है कि अगर हम आधे घंटे से यहाँ हैं, भाई जब भी गंगा स्नान हो, अमावस हो, पूर्णिमा हो, तो गढ़मुक्तेश्वर वाला रास्ता ना पकड़े, बहुत जाम में फंस जाते हैं। बोलो गंगे मैया की जय। तो दोस्तों एट लास्ट 1 घंटे के बाद हम जाम से फ्री हो गए हैं, बहुत और तौबा जाम था। गाड़ी हमारी दौड़नी शुरू हो गई है। तो आज मतलब सारी चीजें इकट्ठी हो गई। हाँ, ग्रहण हो गया, फिर मावस हो गई, फिर लास्ट पितृदान हो गया। हाँ, तो ये सब इकट्ठा मिक्स करके आज ये हो गया कि आज गंगा स्नान है। तो लोगों ने इतनी भीड़, छोटे तौबा छोटे भीड़, बच्चे लाए हुए हैं अपने साथ। मतलब हर जगह जहाँ देखो गाड़ियाँ बहुत ज्यादा। जाम, गाड़ियाँ जाम, गाड़ियाँ बुरा जाम। हाल, बुरा हाल। बहुत बुरा हाल, पर बहुत एट बुरा। लास्ट हम लोग इस जाम से फ्री हुए हैं। Yes. और अब हमारी गाड़ी ने रफ्तार पकड़ी है थोड़ी तो अब चलते हैं फिर, जहाँ रुकेंगे आपको दिखाएंगे। फिर बताते हैं कहाँ रुके हैं। दोस्तों, ये समझ लीजिए कि जिंदगी जो है ना वो एक चलती का नाम गाड़ी है, जो रुक गया वो पिछाड़ी है। और हमारा जो इतना बोर हो गया कि बेचारा सो गया। ये तो है। धूप में सोया हुआ है, उसको बीमार सा लग रहा है, उसे ठंड लग रही है। आज हमारे साथ हर टॉपिक में जोई का टॉपिक जरूर रहेगा, क्योंकि वो बेचारा 1 साल के बाद जा रहा है। हाँ, वो पूरे 1 साल बाद जा रहा है हमारे 1 साल बाद घूमने जा रहा है। बट अपने घर जा रहे हैं। यस, आज वो अपने मतलब अभी तक कोई बच्चा अपने घर नहीं गया। हमारे दो सिर्फ अब ये जा रहा है, पहला हम दो माँ बाप के अलावा। सिर्फ पेरेंट्स जाते थे, आज पहला बच्चा जा रहा है अपने घर, अपने नए घर। मैं पर अपने नए घर जा रहा हूँ, देखो देखो, मैं पहले जाऊंगा, तुम दोनों छे। बोलो बोलो, निका दीदा, मिका दीदा, मुक्को मैं जा रहा हूँ। दोस्तों आज की ड्राइविंग हमारी बहुत लंबी हो गई है, बहुत क्योंकि जाम ने हमें बहुत पीछे कर दिया टाइम वाइज। नहीं तो नॉर्मली हम 6-6.5 घंटे में रामगढ़ पहुंच जाते हैं। इस बार हमें 8-8.5 घंटे लग जाएंगे आराम से, क्योंकि टाइम दिखा रहा है हम 4-4:30 बजे ही पहुंचेंगे। अब अप्रोक्सीमेटली इतना टाइम लग जाएगा, क्योंकि एक तो दोपहर का टाइम है, दूसरा ट्रैफिक बहुत है। बहुत ज्यादा। रास्ते का ट्रैफिक तो नॉर्मल लोकल ट्रैफिक तो मिलेगा ही मिलेगा, फॉर श्योर है। पर ये है कि अब पहुंच जाएंगे टाइम से। हाँ, पर थकावट बहुत ज्यादा हो चुकी है, बहुत ज्यादा। तो पूरा- कोई बात नहीं दोस्तों, हंसते हंसते कट जाएंगे रास्ते। चलो फिर चलते हैं।
चलो तो फिर चलते हैं और आपको एक कप चाय पिलवाते हैं रास्ते में। ठीक है, इसका मतलब आपको चाय पीनी है? अब थोड़ा सा ड्राउजी हो रहा है तो चाय पीने का मन तो रहेगा। कोई बात नहीं, पीते हैं। दोस्तों अभी ना एक गाड़ी ने हमें ओवरटेक किया, पता नहीं क्या हुआ उसको, बैठे बैठे ऐसे लगा जैसे पैर पे कीड़ा काट गया। उसने एक्सीलेटर पे इतनी जोर से पैर दबाया कि जैसे आगे जाके एक्सीडेंट ही मारेगा। राइट। और मुझे ना अपने बचपन का एक जोक याद आ गया। क्या? एक बार एक बंदा बहुत तेज तेज साइकिल चला रहा था, तो हाथ छोड़ के कहता है देख देख मेरे हाथ भी नहीं है। थोड़ी देर में अपने पैर उठाया गया था, फिर देख देख मेरे पैर भी नहीं है, फिर भी साइकिल चल रही है। आगे जाके धड़ाम गिरा, पीछे से बाइक वाला आ रहा था, देख देख तेरे दांत भी नहीं है। तो उसके साथ में योगेश ने मेरे को बोला रोबो देख इसको क्या हो गया। मैंने इसके पैर में ना कीड़ा काट गया। तो ये ने काटा होगा। तो इसने एक्सीलेटर पे पैर रखा और शू करके गाड़ी निकाल दी। और किस लिए निकाली? इतनी तेज गाड़ी क्यों चला रहा है? आ गई है, और वो ज्यादा आगे नहीं, वो सामने जा रहा है। सामने ही है। ठीक है, उसकी अपनी चॉइस है। शू शाह पराठेदार गाड़ी चलाओ, चलते चलो। हम भी चलते चल रहे हैं, धीरे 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 चल रहे हैं और क्यों चलानी है इतनी तेज जिससे कि फैमिली बैठा के और फिर रिस्क लेने वाली बात करनी पड़े? ऐसा काम क्यों करना है? करना ही बिल्कुल मिलते हैं चाय की टपरी पे ब्रेक के बाद। तो फ्रेंड्स अभी तक योगेश को चाय नहीं मिली और हम बाजपुर पहुंच चुके हैं। तो फ्रेंड्स रास्ते में रुके, जैसा कि आपको बताया था, टी ब्रेक के लिए। थक बहुत गए हैं आज, बहुत थकावट है। रास्ता इतना लंबा लग रहा है, पता नहीं क्यों। नहीं तो नॉर्मली 6 घंटे में हम लोग घर पहुंच जाते हैं। इस बार रोमा ने ना टोक लगा दी थी चलते हुए। क्या टोक लगाई थी? कि 5 बजे की जगह 6 बजे चलेंगे, फिर 6 के 7 बजा दिए चलते चलते। तो आप ही ने बजाए थे, मैं 6 बजे एग्जैक्ट रेडी थी। आप ही थे, कभी यहाँ कभी वहाँ कभी इधर कभी उधर, आप ही कर रहे थे सब। इसको तो बस मौका चाहिए। मैं 6 बजे रेडी थी या नहीं बताओ, मैंने बोल दिया था योगेश मैं 6 बजे बिल्कुल हाँ जी बिल्कुल। खुद नहीं। मुक्तेश्वर वाली रोड भालूगढ़ करके बोलते। चाय खत्म करते ही योगेश फिर निकलना है जल्दी से। हाँ, क्योंकि फिर जल्दी से पहुँचे यहाँ से कम 2.25 घंटे लगते हैं। फ्रिज भी ऑन करने के लिए बोलना है अभी भैया को बोलना है फ्रिज ऑन करा दो। तो वहाँ हमारा नहीं तो पनीर गाड़ी में पड़ा है जोई का। वो गाड़ी में पनीर खराब हुई। हमने निकलते वक्त घर से पहले दुकान गए, जोई के लिए पनीर लिया और ये बैठे हैं हमारे जोई। अब देखा, अब पता लगा आप लोगों को कहाँ लेट हुए हम लोग। हमें पनीर खरीदना था इसीलिए, और पनीर थोड़ा भी नहीं लेते, इकट्ठा 2-3 किलो लेना होता है कि जोई के लिए चल सके, क्योंकि ये सिर्फ पनीर खाते हैं महाराज जी और चिकन भी नहीं खा रहा आज। हाँ, चिकन भी नहीं खा रहा। चलो फिर चलते हैं योगेश, चाय खत्म करो। बस चाय खत्म, चलो। तो रोमा ने मैगी भी खा ली, मैंने चाय भी पी ली, तो अब सारी चीजें हो गई हैं। अब फटाफट चलते हैं और घर पहुंचते हैं। पर जोई खाना नहीं खा रहा रास्ते भर। आज जोई ने खाना नहीं खाया। वो रास्ते में कभी खाना ही नहीं खाता यार। वो पता नहीं यार, समझ नहीं आई क्यों नहीं खा रहा। ठीक है, नहीं खा रहा कोई बात नहीं, हाँ देख लेंगे। चलो ओके। तो फ्रेंड्स हम लोगों ने चाय पी ली, मैगी खा ली, पर जोई ने कुछ नहीं खाया, वो अब घर जाके ही खाएगा। तो हम यहाँ से चल पड़े हैं यस, काला डूंगी से ऊपर नैनीताल पहाड़ों की ओर। तो आपको अब नज़ारे पहाड़ों के। तो चलो। तो फ्रेंड्स हम लोगों ने पहाड़ों की चढ़ाई शुरू कर दी है और हमारा एसी भी बंद हो गया। बिल्कुल। और योगेश को ठंड लगनी शुरू हो गई कि रोमा एसी बंद कर, ठंड लग रही है। तो दोस्तों आप जैसा कि नज़ारे देख रहे हैं पहाड़ों के नज़ारे तो हो ही गए हैं। हम पहाड़ों पे तो चढ़ रहे हैं, पर गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम आ गई है हमारे ब्रेक्स में, तो अब ये समझ नहीं आ रहा कि क्या करें। अभी आप इस टाइम हल्द्वानी रोक नहीं सकते और जा भी नहीं सकते इतनी अर्जेंट बेसिस पे। नहीं, तो हम ऐसा करते हैं, स्लोली गाड़ी चलाओ, पर कोई है ब्रेक तो लगना ही है। ऊंचा चढ़ रहे हैं
तो बेटर है आराम से चलो, धीरे धीरे चलो, आराम से पहुंच जाएंगे। फिर कल चलते हैं एक बार हल्द्वानी चेक करवाने गाड़ी को कि ब्रेक को ठीक है। हाँ कल तो जाना ही पड़ेगा हल्द्वानी, गाड़ी चेक कराने जाना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पहाड़ों में बस यही एक प्रॉब्लम है कि हर चीज़ के लिए हल्द्वानी। या तो एक काम करेंगे ना, हल्द्वानी ना हो तो वहीं तल्ला में अपनी गाड़ी चेक करवा देंगे वो टायर वाले के पास। पता नहीं ना उसमें प्रॉब्लम आई क्या है, मान लो हम खुलवा दें तो कोई प्रॉब्लम आए तो चलो कोई नहीं, कल देखते हैं, नहीं तो परसों गाड़ी खड़ी रहनी है। अब एक दिन या तो रेस्ट करके अगले दिन का अपॉइंटमेंट नेक्स्ट डे का ले लेंगे, कल अपॉइंटमेंट ले लेंगे। चलो फिर चलो आराम आराम से फिर मिलते हैं। बिल्कुल आराम से चलते हैं दोस्तों, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। जब तक गाड़ी ठीक चल रही है तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, नहीं तो RSC बुलाएंगे। हाँ कर सकते हैं, चलो रोड साइड असिस्टेंट। तो फ्रेंड्स हम लोग मल्ला रामगढ़ पहुंच चुके हैं और एज हम आपको बता चुके हैं कि गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम आ रही है और दिमाग में टेंशन बैठ गई है, और ये होता ही है क्योंकि जब आप बिल्कुल रिमोट एरिया में होते हो तो आपको ये रहता ही है कि अब गाड़ी ठीक कराने जाना है, थोड़ी सी टेंशन हो चुकी है हमारी तो। बिल्कुल। तो दोस्तों ब्लॉग को हम यहीं एंड करते हैं। अगर ब्लॉग आपको अच्छा लगे तो प्लीज डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल योगेश भाटिया।